दोस्तों, अगर आप भी अपने लैपटॉप के साउंड से परेशान हैं, आपके लैपटॉप में से साउंड का जो वॉल्यूम है बहुत ही कम हो गया है, तो आप बिल्कुल भी टेंशन मत लीजिए। मैं आपको एक ऐसा साइट बताने वाला हूँ, जहाँ से आप अपने लैपटॉप का जो साउंड की जो वॉल्यूम है वो काफ़ी हद तक बढ़ा पाएँगे। तो चलिए मैं आपको बता देता हूँ। दोस्तों, सबसे पहले आपको क्रोम पे जाके क्रोम वेब स्टोर या फिर क्रोम एक्सटेंशन ओपन कर लेना है और यहाँ पर आपको टाइप करना है सिंपल वॉल्यूम बूस्टर। जैसे ही आप सर्च करेंगे तो यहाँ पर आपको फर्स्ट ही ऑप्शन दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं ऐड टू क्रोम, इसके ऊपर क्लिक कर लेना है। दोस्तों, जैसे ही आप इसको ऐड करते हैं उसके बाद आप अपने साउंड क्वालिटी को चेक कर सकते हैं। आप देख पाएंगे कि आप 100 से 600 तक आप अपने वॉल्यूम को ले जा पाएंगे। तो आप जरूर से एक बार ट्राई कीजिए। दोस्तों, वीडियो अगर आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और हमारे चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर दीजिए।